हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना साइंटेक विजन यूट्यूब हिंदी चैनल। मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग एक बहुत ही हाई एंड पीसी बिल्ड करेंगे, जिसके अंदर आप लोग 4K रेजोल्यूशन में वीडियो एडिटिंग से लेकर के 4K रेजोल्यूशन के अंदर गेमिंग्स वगैरह कर पाएंगे, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से हाई सेटिंग्स में। चाहे वो गेमिंग हो, चाहे जो है आप शादी विवाह के वीडियो एडिटिंग्स वगैरह बिल्कुल 4K रेजोल्यूशन के साथ जो है आप कर पाएंगे। बड़े बड़े सॉफ्टवेयर जैसे आपका है प्रीमियर प्रो है, आफ्टर इफेक्ट है, या फिर एडीएस है, इसमें जो है आप शादी विवाह वगैरह के जो पार्टियों वगैरह के जो आप वीडियो एडिट करते हैं, वो सारे के सारे सॉफ्टवेयर जो है इसमें बिल्कुल प्रॉपर तरीके से चलेंगे और बिल्कुल हाई एचडी यानी 4K रेजोल्यूशन के अंदर भी आप इसमें प्रॉपर तरीके से आप जो है एडिटिंग्स कर पाएंगे और कोई भी गेम्स जो है हाई सेटिंग पर जो है आप बिल्कुल प्रॉपर तरीके से खेल पाएंगे। तो ये कितने में पीसी बिल्ड हो रहा है, इसको प्रॉपर तरीके से समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और कंप्यूटर हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब होते ही बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें, ताकि हमारी हर नई वीडियो की अपलोडिंग इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, हम बात कर लेते हैं अपने मेन टॉपिक पर। तो यहां पर जैसे आप देख पा रहे हैं, यहां पर पीसी बिल्ड विथ Ryzen 7 2700 के साथ में हम लोग पीसी बिल्ड करेंगे। एडिटिंग के लिए खास करके मैं वीडियो बना रहा हूं, क्योंकि काफी लोगों का बार बार कमेंट आ रहा था कि एडीएस वगैरह हमें चलाना है और एचडी गेम्स वगैरह खेलना है या फुल एचडी में हमें वीडियो एडिट करना है, तो उसके लिए बहुत ही हाई लेवल का पीसी बनाइए। तो उसी के बारे में हम लोग ये वीडियो बना रहे हैं। तो ये जो Ryzen 7 का 2700 है, ये आपके i7 8700 से बेटर काम करेगा। तो यहां पर इसीलिए जो है हम लोगों ने Ryzen को सिलेक्ट किया है, ताकि आप जो है बेहतर तरीके से गेमिंग्स भी कर पाएं और बेहतर तरीके से जो है आप वीडियो एडिटिंग्स भी कर पाएं। तो इसके अंदर जो हम लोग सीपीयू यूज कर रहे हैं वो AMD Ryzen 7 2700 यूज कर रहे हैं। इसके बाकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में अभी हम ऑनलाइन चलकर देखेंगे कि इसमें क्या क्या है। और इसका जो प्राइस है वो है 29,000 रुपए। और उसके बाद जो है सीपीयू कूलर हम इसके अंदर यूज करेंगे, क्योंकि सीपीयू के साथ जो कूलर आता है उससे काम इसके अंदर चलने वाला नहीं है, क्योंकि सीपीयू को हम लोग करने वाले हैं बिल्कुल ज्यादा से ज्यादा ओवरक्लॉकिंग, और ओवरक्लॉक करने के बाद हम इसको जो है यूज करने वाले हैं। तो ये काफी सीपीयू हीट होगा, तो इसके साथ जो कूलर आ रहा है उससे काम चलने वाला नहीं है। तो यहां पर हम लोग कूलर मास्टर का लिक्विड कूलर यूज करने वाले हैं, जो बहुत ही जबरदस्त कूलर जो है इस सिस्टम के लिए हो सकता है। और उसका प्राइस जो है 7,600 रुपए है। यहां पर एक्चुअली हमने प्राइस में ज्यादा कॉम्प्रोमाइज नहीं किया हुआ है। यहां पर हम लोग एक्चुअली बेस्ट सिस्टम बनाने के लिए चल रहे हैं, तो यहां पर हम लोग प्राइस को ज्यादा कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। तो एक फालतू अननेसेसरी पैसा ना खर्च करके एक बेस्ट बजट में और एक बेस्ट पीसी कैसे तैयार हो सकता है, उसको हम लोग लेकर के चल रहे हैं। उसके बाद इसके अंदर जो मदरबोर्ड हम लोग यूज कर रहे हैं, गीगाबाइट का X470, जो वाईफाई वाला है, यानी कि इसके अंदर वाईफाई इनबिल्ट है। और उसके साथ में एक्चुअली बिल्कुल लेटेस्ट चिपसेट है X470 का, जिसके अंदर बहुत सारे पेरिफेरल लगे हुए हैं, यानी इसके अंदर बहुत सारे चीजें आप जो है ऐड कर सकते हैं, बहुत सारे कंपोनेंट्स जो है आप इसके अंदर लगा पाएंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसको बिल्कुल हाई लेवल पर जो है आप इसको ओवरक्लॉक भी कर पाएंगे। इसके अंदर बिल्कुल प्रॉपर तरीके से ये जो है सपोर्ट करेगा। इतना पावरफुल ये मदरबोर्ड है। और इसका जो प्राइस है वो 21,000 रुपए है। इससे भी ऊपर है, उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे, उसमें क्या फर्क है और इसके अंदर क्या फर्क है, अभी हम ऑनलाइन चलेंगे तो देखेंगे। उसके बाद जो है हम लोग ग्राफिक जो इसके अंदर यूज कर रहे हैं वो गीगाबाइट का ही GeForce GTX 1060 3GB का। एक्चुअली दो वेरिएंट में आता है ये, 3GB और 6GB। तो एक्चुअली हम यहां पर 3GB को ही लेकर के चल रहे हैं, क्योंकि अभी तक जो गेम्स वगैरह हैं या फिर जो वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर्स वगैरह हैं, उन लोगों का जो सिस्टम रिक्वायरमेंट है वो है 2GB तक ही है। तो 3GB बहुत है अभी आज के लिए, कुछ साल और आगे तक के लिए भी जो है 3GB बहुत है। बट अगर आपको पैसे का इशू नहीं है तो आप 6GB भी इसका ले सकते हैं। तो यहां पर ये जो पड़ेगा 21,500 रुपए का पड़ रहा है। उसके बाद जो इसके अंदर जो हम लोग रैम यूज कर रहे हैं वो यूज कर रहे हैं 16GB ड्यूल चैनल का। 8GB का 2 स्टिक यूज कर रहे हैं 3200 मेगाहर्ट्ज वाली। एक्चुअली ये जो मदरबोर्ड हम लोगों ने इसके अंदर लिया हुआ है वो जो है 3200 मेगाहर्ट्ज को ही सपोर्ट करेगा मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी। तो आप यहां पर 3000 मेगाहर्ट्ज या फिर 3200 मेगाहर्ट्ज तक को आप यूज कर सकते हैं। और रैम की और भी ज्यादा वीडियोस देखनी है और भी वेराइटीज देखना है तो रैम पर वीडियो मैं बना रखा हूं, आप उसको जाकर के देख सकते हैं। और उसके बाद जो हम इसके अंदर यूज कर रहे हैं SSD जो है WD का ब्लू वाली यूज कर रहे हैं 250GB का। ये आपको पड़ जाएगा
4,550 रुपए का। चूंकि WD का ही ग्रीन वाली अगर आप लेते हैं तो वो आपको पड़ जाएगा 240 जीबी का करीब 3,500 रुपए के आसपास, 3200-3400 रुपए के आसपास। बट यहां पर हम लोग ब्लू वाली यूज कर रहे हैं क्योंकि इसकी स्पीड बहुत ही ज्यादा है, ग्रीन वाली से भी बहुत ही ज्यादा है, इसलिए यहां पर हम लोग ब्लू वाली यूज कर रहे हैं। अगर प्राइस का देखें तो कोई बहुत ज्यादा डिफरेंसेस यहां पर नहीं आ रहा है, करीब 1,000 रुपए का डिफरेंसेस है, तो हम यहां पर ब्लू वाली को ही लेकर के चल रहे हैं। बट अगर आपकी रिक्वायरमेंट 500 जीबी का है तो 500 जीबी भी लगा लेंगे, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप देख सकते हैं। जितने भी कंपोनेंट्स मैं यहां पर यूज कर रहा हूं सभी का लिंक जो है बिल्कुल प्रॉपर तरीके से डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप एक एक की डिटेल्स देख सकते हैं जाकर के, और जिसको भी बाय करना है आप डायरेक्टली बाय भी कर सकते हैं। उसके बाद जो हम इसके अंदर यूज कर रहे हैं HDD हार्ड ड्राइव 1 TB का, ये एक्चुअली सिस्टम स्टार्टिंग के लिए, लेकिन एडिटिंग्स के लिए आप लोग देखते होंगे 2 TB का कई सारे हार्ड ड्राइव लोगों को लगाना होता है। तो एक्चुअली यहां पर हम लोग एक बेसिक ही बना रहे हैं, तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको 2 TB की जरूरत है, 1 TB की जरूरत है, 2 TB की कितने हार्ड ड्राइव की जरूरत है, जितना आपकी रिक्वायरमेंट हो डिस्क्रिप्शन में लिंक है। 2 TB के लिए भी आप जो है उसके अपने हिसाब से जो है आप बाय कर पाएंगे। बट यहां पर एक कंप्लीट सिस्टम हम बना रहे हैं 1 TB के साथ में, तो इसीलिए हमने 1 TB का लिया हुआ है। तो 1 TB का WD का 3200 रुपए के आसपास चलता रहता है, ये प्राइस हमेशा थोड़ा 100-200 रुपए ऊपर नीचे होता रहता है। उसके बाद जो है कैबिनेट जो हम इसके अंदर यूज कर रहे हैं वो यूज कर रहे हैं कूलर मास्टर का, क्योंकि कूलर मास्टर बहुत ही बेस्ट कैबिनेट्स में आता है और ये जो है बिल्कुल टॉप वेंटिलेशन के साथ में ये आता है। तो आप ये वाला कूलर मास्टर का ये वाली कैबिनेट यूज कर सकते हैं, जिसका प्राइस 6,600 रुपए है। तो और भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है जो सब कुछ इसी के लेवल का है, प्राइस ऊपर नीचे है, तो उनमें से कोई भी आप यूज कर सकते हैं। बट कूलर मास्टर का ये वाला जो मॉडल है मेरा पर्सनली बहुत ही पसंदीदा है। इसका रीजन ये क्यों बेस्ट है इसको अभी हम ऑनलाइन चल के समझेंगे, बाकियों से हम टैली भी करेंगे। तो इसके अंदर हम लोगों ने ये वाला कैबिनेट यूज कर रहे हैं। उसके बाद जो है SMP इसके अंदर हम लोग कूलर मास्टर का ही यूज कर रहे हैं 600 वाट का, जिसके अंदर आप जो है ये ग्राफिक के साथ में 2-3-4 जो है हार्ड ड्राइव वगैरह भी लगा सकते हैं, ताकि आप फुल लोड देने के बाद भी किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम आपको ना आए। इसलिए हमने ये वाली पावर सप्लाई 600 वाट कूलर मास्टर का हम यूज कर रहे हैं, जिसका प्राइस जो है 4,200 रुपए है। उसके बाद जो है कीबोर्ड एंड माउस है, इसका प्राइस मैंने नहीं लिया हुआ है, बट इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, आप जो है वहां से देख सकते हैं। जो आपको सही लगे आप अपने हिसाब से बाय कर सकते हैं। मॉनिटर का भी कॉस्टिंग हमने इसके अंदर नहीं लिया हुआ है। मॉनिटर का जो है टोटल लिंक हमने दिया हुआ है, आप वहां से कोई भी जो है मॉनिटर अपने हिसाब से जो है आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको गेमिंग करना है तो आप बेस्ट से बेस्ट जो है मॉनिटर सेलेक्ट कर सकते हैं और आप उसको बाय कर सकते हैं। तो उस हिसाब से ये जो बेस्ट से बेस्ट हमने लगा करके जो है जो पीसी रेडी कर रहे हैं, यहां पर किसी भी प्रकार की कोई भी कॉम्प्रोमाइजेशन करने की जरूरत नहीं है। और इसको सेट करने के बाद जो है आप बिल्कुल बेहतर तरीके से किसी भी सॉफ्टवेयर के साथ में आप एक हाई लेवल की एडिटिंग्स कर पाएंगे। 4K रेजोल्यूशन के साथ में जो है आप एडिटिंग्स कर पाएंगे, आप गेम को भी खेल पाएंगे। तो ये विदाउट मॉनिटर, विदाउट कीबोर्ड माउस जो कंप्लीट सीपीयू जो आपका बन करके रेडी हो रहा है, वो बनकर रेडी हो रहा है आपका 1,13,350 रुपए में। जो i7 8700 के लेवल का ये सीपीयू हो सकता है, बट उससे बेहतर ये वर्क करेगा, ये आप जो है मान करके चलें, क्योंकि ये राइजन है, राइजन के साथ में पीसी बिल्ड हुआ है और ये ग्राफिक जो है 1060 के साथ में पीसी बिल्ड हुआ है। तो अगर आपको ग्राफिक थोड़ा सा कॉस्टली लग रहा है तो आप 1050 Ti भी आप लगा सकते हैं, 5-6 हजार रुपए का फर्क पड़ेगा। तो उसमें भी आप जो है टोटल वर्क कर पाएंगे, किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं आएगी। वो 2 GB में आएगा कम से कम, 4 GB में भी है उसके अंदर, 4 GB में भी आप ले सकते हैं। बट यहां पर 1063 GB जो है एक बिल्कुल लेटेस्ट है, तो काफी बेहतर तरीके से आपका काम हो जाएगा। तो इस तरीके से ये जो है पीसी बनकर के रेडी होगा। तो चलिए हम ऑनलाइन देखते हैं इसके और सारे स्पेसिफिकेशंस के बारे में कि और हम बेस्ट इसमें क्या कर सकते हैं, और कहीं पर अगर जो है प्राइस को कम ज्यादा करना है तो हम कहां पर कर सकते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं जो सीपीयू हम लोगों ने यूज किया हुआ है ये राइजन का Ryzen 7 2700 हमने यूज किया हुआ है, जिसकी फ्रीक्वेंसी है 4.3 गीगाहर्ट्ज तक जो है ये जो है इसको टर्बो बूस्ट करके आप लेकर के जा सकते हैं। और ये सिर्फ सीपीयू है, इसके साथ कोई भी जो है एपीयू वगैरह नहीं आ रहा है, इसके साथ कोई भी ग्राफिक नहीं है। यानी कि अगर आप सिर्फ सीपीयू आप लगा रहे हैं तो विदाउट ग्राफिक का आपको जो है डिस्प्ले नहीं मिलेगा, आपको जो है इसके साथ में कोई ना कोई आपको ग्राफिक लगाना ही पड़ेगा, क्योंकि ये सिर्फ सीपीयू है और जबरदस्त सीपीयू है। ये आप देख सकते हैं
और इसकी बाकी की डिटेल्स अगर आपको देखना है तो मैं लिंक दे दूंगा, आप यहां से देख सकते हैं। इस वेबसाइट पर आपको कंप्लीटली जो है इसका फुल डिटेल्स मिल जाएगा। जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं 8 कोर और 16 थ्रेड के साथ ये आ रहा है, तो बहुत ही जबरदस्त ये सीपीयू है। 16 MB जो है इसके अंदर कैश मेमोरी आपको मिल जाती है और इसकी जो क्लॉक स्पीड है नॉर्मल 3.7 गीगाहर्ट्ज है और टर्बो बूस्ट करने के बाद 4.3 गीगाहर्ट्ज तक आप जो है इसको लेकर के जा सकते हैं। और उसके बाद आप देख सकते हैं ये जो है 12 नैनोमीटर वाली टेक्नोलॉजी के साथ ये बना हुआ है। आपका जो है i7 8700 जो है 14 नैनोमीटर पे बना हुआ है और यहीं पर ये जो है 12 नैनोमीटर पे बना हुआ है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं बहुत ही पावरफुल जो है ये सीपीयू आपका हो सकता है। तो इस तरीके से इसीलिए हमने इसको लिया हुआ है। और उसके बाद जो है जो हम लोग बात कर रहे हैं कूलर की, तो कूलर मास्टर का ये वाला हम लोगों ने कूलर यूज किया हुआ है इसके अंदर, क्योंकि लिक्विड कूलर यहां पर जो है जब हम किसी भी सीपीयू को जब ओवरक्लॉक करते हैं, उसको ओवर यूज करने की कोशिश करते हैं, तो उसके अंदर बहुत ही ज्यादा हीट पैदा होता है। तो ऑब्वियसली जब हम इतना महंगा पीसी बाय कर रहे हैं तो हम उसको ओवरक्लॉक भी करेंगे, तो वहां पर जो सीपीयू हीट होगा तो उसको हीट से बचाने के लिए, उसको ठंडा रखने के लिए हमें बेहतर कूलर जो है लिक्विड कूलर आज के डेट में बहुत ही फेमस है और बहुत ही बेहतर काम भी करता है। तो आपके प्रोसेसर पर बिल्कुल प्रभाव नहीं पड़ता है। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इसी को यूज करें। एक्चुअली उसके साथ जो कूलर आता है जो सीपीयू के साथ में आएगा वो जो है वर्टिकली होता है, तो उसमें से जो हीट निकलता है, हीट का जाकर के मदरबोर्ड पर पड़ता है, उसका हीट एयर जो है सारा का सारा मदरबोर्ड पे जाता है, जिससे होता क्या है कि मदरबोर्ड का वीआरएम सेक्शन वगैरह जो आसपास के जो एरिया है वो काफी हीट होते हैं और जल्द से जल्द आपका पीसी क्रैश होने की संभावना रहती है। इसीलिए अगर एयर कूलर भी यूज करते हैं अच्छे पीसी के अंदर, तो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर बात करेंगे कि आपको कौन सा यूज करना चाहिए। बट यहां पर जो है हम ये वाला डबल फैन के साथ में हम जो है लिक्विड कूलर ही यूज करेंगे और इसका प्राइस जो है आप देख पा रहे हैं 7,599 रुपए है। तो ये वाला कूलर हम उसके अंदर यूज करेंगे। और उसके बाद जो हम लोगों ने उसके अंदर यूज किया हुआ है वो है मदरबोर्ड जो गीगाबाइट का ये वाला है X470 और इसका ये वाला मॉडल हम लोगों ने यूज किया हुआ जिसका प्राइस जो है 21,000 रुपए है। बट इसके अंदर जो है आप 3200 मेगाहर्ट्ज तक ही रैम यूज कर पाएंगे, बट इसको जो है बिल्कुल हाईली ओवरक्लॉकिंग वगैरह कर सकते हैं। बिल्कुल उस लेवल का इसका मदरबोर्ड है, आप यहां पर देख पा रहे हैं। बिल्कुल वीआरएम सेक्शंस वगैरह पर हीट सिंक वगैरह लगा करके और बिल्कुल लाइट्स वगैरह लगा करके बिल्कुल भी परफेक्ट ये जो है ये मदरबोर्ड आपके लिए हो सकता है। तो किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम इसके अंदर आने वाली नहीं है। बट अगर बजट का इशू नहीं है आपको तो आप ये वाला मदरबोर्ड यूज कर सकते हैं। ये भी जो है गीगाबाइट का ही राइजन X470 ही है, बट ये थोड़ा सा एडवांस मॉडल है उसका। ये पड़ेगा आपको करीब 27,000 का, बट इसके अंदर जो है आप 3600 मेगाहर्ट्ज तक के रैम को यूज कर पाएंगे। तो अगर फ्यूचर में अपग्रेडेशंस को बरकरार रखना है और बजट का इशू नहीं है तो आप ये वाला मदरबोर्ड बाय कर सकते हैं। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वैसे 3200 मेगाहर्ट्ज जो है एक रैम की फ्रीक्वेंसी बहुत ही ज्यादा होती है, किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं है और ड्यूल चैनल अगर लगाते हैं तो बहुत ही ज्यादा हो पाती है और दोनों में ही आप 64 जीबी तक जो है रैम को यूज कर पाएंगे। मैंने वहां पर लिया हुआ है 16 जीबी 16 जीबी, क्योंकि यहां पर जो हम ग्राफिक कार्ड एक हाई एंड ग्राफिक कार्ड यूज कर रहे हैं, तो यहां पर जो रैम का यूज है वो सिर्फ सिस्टम रैम के लिए यूज होगा, ग्राफिक्स वीडियोस के लिए जो है आपका ग्राफिक का रैम यूज होगा। तो यहां पर 16 जीबी से ऊपर जाने का कोई बेनिफिट नहीं है, कोई फायदा नहीं है। तो इसीलिए जो है प्रॉपर एक सिस्टम जो हम लोगों ने बनाया है वो बहुत ही बेहतर जो है सिस्टम बनाया हुआ है। आप बिल्कुल बेहिचक होकर के आप इसको सिस्टम को, अगर आपकी रिक्वायरमेंट है बिल्कुल हाईली वीडियो एडिटिंग का, तो आप इसको बिल्कुल आंख मूंद करके बना सकते हैं। उसके बाद जो है हम लोगों ने जो इसके अंदर ग्राफिक यूज किया हुआ है वो है गीगाबाइट GeForce का GTX 1060 ये वाला 3 जीबी का। तो 3 जीबी एक्चुअली बहुत ही ज्यादा है, इस वक्त कोई जरूरत इससे ज्यादा की नहीं है फिलहाल, क्योंकि सभी जो बड़े से बड़े सॉफ्टवेयर्स हैं या फिर जो बड़े से बड़े गेम्स हैं अभी तक उनकी जो रिक्वायरमेंट है, जो सिस्टम रिक्वायरमेंट है वो 2 जीबी तक ही है। तो 3 जीबी बहुत है, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, आपका टोटल वर्क होगा, आने वाले फ्यूचर्स में भी आपका सही वर्क होगा। लेकिन अगर आपका बजट बनता है, बजट का कोई इशू नहीं है और चाहते कि एक बार हम सिस्टम बना लें तो 5-10 साल के लिए बिल्कुल प्रॉपर फिक्स हो जाए एक बेहतर वर्क के लिए, तो आप इसके जगह पर 6 जीबी आप बिल्कुल लगा सकते हैं अगर बजट का इशू नहीं है। तो यहां पर इसका प्राइस जो पड़ेगा आपको 21,445 रुपए, यानी कि करीब करीब 21,500 रुपए में ये आपको मिल जा रहा है। और उसके बाद जो है गीगाबाइट का ये 6 जीबी का वेरिएंट है जो आपको मिलेगा 34,000 रुपए में पड़ेगा। तो अगर बजट का इशू नहीं है तो आप 6 जीबी ले सकते हैं, बट अभी फिलहाल कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। उसके बाद जो है रैम जो इसके अंदर हम लोग यूज कर रहे हैं G-Skill का RGB वाली, जो बहुत ही जबरदस्त लाइट के साथ में भी आएगी और बहुत बेहतरीन वर्क करेगा।
3200 मेगाहर्ट्ज में ये वाली। तो ये जो है 16,199 रुपए में फिलहाल पड़ रहा है। और उसके बाद जो है यही जी स्किल का ही 3600 मेगाहर्ट्ज, यानी कि अगर आपको सेकंड वाला मदरबोर्ड अगर बाय कर रहे हैं तो उसके लिए आप इसको बाय कर सकते हैं। ये जो है 20,900 रुपए में पड़ेगा 3600 मेगाहर्ट्ज वाली, क्योंकि अगर फर्स्ट वाली जो 21,000 जो हम लोगों ने कॉस्टिंग में लेकर के चले हुए हैं, अगर उसके साथ आप इसको लगाएंगे तो ये मैच नहीं करेगा, क्योंकि वो वाला जो मदरबोर्ड है मैक्सिमम 3200 मेगाहर्ट्ज तक को ही सपोर्ट करेगा और ये जो है 3600 मेगाहर्ट्ज में रैम है। तो इस तरीके से आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से यूज कर पाएंगे, सेटिंग करेंगे। अगर मदरबोर्ड सेकंड वाला ले रहे हैं तो आप इसको लगा सकते हैं, नहीं तो आप जो है 3200 मेगाहर्ट्ज वाली ही रैम को बाय करें। अगर और भी वेरिएशन चाहिए आपको रैम में और भी समझना है तो बिल्कुल DDR4 पर मैंने वीडियो बना रखा है, आप वो वीडियो जाकर के देख सकते हैं। वहां पर आपको सारी रैम मिल जाएगी, बिल्कुल डिटेल्स टोटल विथ प्राइस आपको जो है डिटेल्स मिल जाएगी। तो उनमें से जो आपको सूट करता है आप लगा सकते हैं। बट हमारे हिसाब से मैंने यहां से अगर फर्स्ट वाला मदरबोर्ड हमने लिया तो उसके लिए 3200 मेगाहर्ट्ज का ये वाला, या फिर सेकंड वाला अगर मदरबोर्ड लिया तो 3600 मेगाहर्ट्ज का ये वाला रैम हम बाय करेंगे। उसके बाद जो है SSD, जिसके अंदर हम लोगों ने उस कॉस्टिंग में हमने ये वाला यूज किया हुआ है WD का ब्लू वाला 250 GB, और इसमें जो है इसकी जो स्पीड है आप यहां पर देख सकते हैं 3000 MBPS रीड स्पीड है और राइट स्पीड जो है 3800 MBPS है। तो इतना जबरदस्त हाई स्पीड में जो है आपको इसके साथ में एक्सपीरियंस मिलेगा, यानी कि बहुत ही जबरदस्त स्पीड में आपका पीसी जो है बूट होने वाला है। कोई भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आपका जो है स्टार्ट होने वाला है। तो 250 GB हमने इसीलिए लिया कि जितने भी बड़े बड़े सॉफ्टवेयर आपके हैं वो सारे के सारे इसके अंदर आ जाएंगे और ये डायरेक्ट आपके उन दोनों ही मदरबोर्ड्स पर लग सकता है। दोनों ही मदरबोर्ड पर दो स्लॉट ऑलरेडी पहले से हैं M.2 के, तो यानी कि दो SSD आप लगा सकते हैं M.2 के। तो यहां पर हमने इसीलिए लिया हुआ है 250 GB का, ताकि आपके सारे के सारे सॉफ्टवेयर उस पर आ जाएं। बट अगर आपका बजट बनता है तो आप 500 GB भी ले सकते हैं, जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं 500 GB में आपका पड़ जाएगा 8,129 रुपए। तो ये प्राइस हमेशा अप एंड डाउन होता रहता है। कल ही 7,000 कुछ रुपए था, बट इस वक्त जो है 8,129 रुपए दिखा रहा है। तो 500 GB अगर सही रेट में मिला और बजट का इशू नहीं रहा तो आप 500 GB ले सकते हैं। बट आपका टोटल सॉफ्टवेयर जो है 100-125 GB के अंदर कंप्लीट हो जाता है, जो बड़े से बड़े सॉफ्टवेयर के साथ में सारे के सारे सॉफ्टवेयर आपके आ जाते हैं। तो 250 GB बहुत है अगर सिर्फ सॉफ्टवेयर के लिए लेना चाहते हैं तो, बट बजट का इशू नहीं तो आप 500 GB लगा सकते हैं। उसके बाद जो है WD का 1 TB हार्ड ड्राइव हम यूज कर रहे हैं। वहां पर 1 TB का जो यहां पर 3360 रुपए दिखा रहा है, ये 3200 के आसपास हमेशा रहता है, हमेशा अप एंड डाउन होता रहता है। तो आप देख सकते हैं कभी भी जो है जब भी लेंगे तो इसका प्राइस जो है हमेशा अप एंड डाउन होता रहता है। तो ऑनलाइन आकर के आप देखेंगे, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, 2 TB का भी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाकर के देख सकते हैं और बाय कर सकते हैं। और उसके बाद जो आप ये देख सकते हैं 2 TB का है 5,295 रुपए का। तो जो आपके बजट के हिसाब से सही लगता है वो आप जो है बाय कर सकते हैं। उसके बाद जो हमने कैबिनेट उसके अंदर यूज किया था कूलर मास्टर का ये वाली, जो आप देख सकते हैं फ्रंट पे बिल्कुल भी जो है इसके 3 फैन लगे होते हैं 120 mm के, जो काफी बेस्ट होते हैं। और इसके अंदर एक्चुअली क्या है कि मैं जो पसंद की, इसी को मैंने कॉस्टिंग में लिया हुआ है। रीजन उसका ये है कि इसके अंदर जो वाटर कूलर आपका लगेगा इस फैन के पीछे बिल्कुल खड़ा लगेगा। तो इसके अंदर क्या है, बाकी काफी सारे कैबिनेट्स में ऊपर की तरफ लगाए जाते हैं, तो ऊपर की तरफ जाली हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि काफी सारे डस्ट वगैरह जो है उसके अंदर आने का संभावना ज्यादा रहता है, क्योंकि ज्यादातर डस्ट जो है हमेशा ऊपर से आता है। तो इस तरीके से मैं जो रिकमेंड करता हूं और मेरा जो पसंद है कि मैं जो है ऊपर से बिल्कुल पैक रहे, बाकी जो भी वेंटिलेशन वगैरह है साइड से, फ्रंट से या बैक साइड से मिलता रहे, बेहतर। तो ये बिल्कुल टॉप वेंटिलेशन के साथ ये कैबिनेट्स हैं सारी। ये जो है कूलर मास्टर की ये वाली कैबिनेट आप ले सकते हैं, किसी भी प्रकार का कोई इशू नहीं है। और इस तरीके से आप देख सकते हैं अलग अलग इसके साइज में, जहां से पूरा टोटल ग्लास से एक तरफ से टोटल ही ग्लास होता है, बिल्कुल भी इस तरीके से अलग अलग कलर में RGB कलर्स में आते हैं, रेड ग्रीन ब्लू के अंदर, यानी कि अलग अलग जो है आप कलर में इसको चेंज कर सकते हैं, अलग अलग कलर में रख सकते हैं। इस तरीके से यहां से आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन जो है इस तरीके से बनता है। इस तरीके से आप इसको जो है यूज कर पाएंगे। तो ये जो है सिंगल फैन वाला जो है इसके अंदर कूलर लगा हुआ है, जो अभी फिलहाल दिख रहा है, बट अब डबल जब लगाएंगे तो इसके अंदर आपको जो है फ्रंट साइड से खड़ा लगाना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप जो है अपना यूज कर पाएंगे। तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे कि जो सिंगल फैन का होता है वो जो है उसका क्या प्राइसेस वगैरह है, हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर बात करेंगे। बट इसके अंदर जो है हम डबल फैन का ही लगाएंगे, क्योंकि इसको जो है इस पीसी से हम लोग बहुत ही हाई लेवल का वर्क लेने वाले हैं और इसको जो है हम बिल्कुल ओवरक्लॉक करने वाले हैं। और उसके बाद जो है कूलर मास्टर का ही ये वाली कैबिनेट है, और ये जो कैबिनेट है ये ऊपर की तरफ खुली हुई है, यानी कि इसके अंदर जो लगेगा आपका
कूलर वो ऊपर की तरफ लगेगा, जो सीपीयू कूलर लगेगा वो ऊपर की तरफ लगेगा। और ये एक्चुअली ऊपर की तरफ तो होता है क्योंकि हीट हमेशा ऊपर की तरफ जाती है। तो एक तरह से देखा जाए तो कूलिंग के लिए, बेहतर कूलिंग के लिए यही वाले जो कैबिनेट्स होते हैं वो काफी बेस्ट होते हैं। अगर अच्छे तरीके से ऑफिस वगैरह बना रखे हैं, आप घर के अंदर यूज करना है, डस्ट वगैरह का बहुत ही ज्यादा ऐसा कोई इशू नहीं है, तो आप हमेशा जो है ऐसा कैबिनेट बाय करें जिसका वेंटिलेशन ऊपर की तरफ हो, यानी जिसके अंदर जो है हम सीपीयू कूलर को ऊपर की तरफ हम लगा सकें, तो बहुत ही बेहतर तरीके से जो है आपका पीसी कूल रहेगा। इस तरीके से आप देख सकते हैं। और उसके बाद जो है आप इसके अंदर देख पाएंगे, अगर बजट नहीं तो जरूरी नहीं कि कूलर मास्टर का ही लें, बिल्कुल इसके अंदर भी आपका सब कुछ बिल्कुल परफेक्ट बैठ जाएगा, बिल्कुल उसी तरीके से जैसा कि कूलर मास्टर के अंदर बैठेगा। और इस तरीके से आप देख सकते हैं ये बीबीसी का कैबिनेट है 2599 रुपए का, यानी कि 2600 रुपए के अंदर। और बिल्कुल भी ये उसी प्रकार से जिस तरीके से आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल ऊपर की तरफ जो है आप अपना सीपीयू कूलर लगा पाएंगे। इस तरीके से 4-5 फैन के साथ ये भी आता है। तो ये सारे के सारे बहुत ही जबरदस्त कैबिनेट हमने सेलेक्ट करके लाए हुए हैं। और उसके बाद जो है ये बहुत ही ढांसू कैबिनेट आप ये देख पाएंगे, जो गेमिंग कैबिनेट है और बहुत ही जबरदस्त कैबिनेट ये दिखता है आपके टेबल पर रखा हुआ। तो इस तरीके से आप इसको भी यूज कर पाएंगे। इसके अंदर भी जो आप लगाएंगे सीपीयू कूलर वो ऊपर की तरफ ही लगेगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप यूज कर सकते हैं अपने हिसाब से, जो कैबिनेट आपको सही लगे वो आप जो है यूज कर पाएंगे। तो जहां तक कि मेरे हिसाब से अगर आपके यहां डस्ट वगैरह ज्यादातर आने की संभावना है तो आप इस वाले मॉडल को बाय करें, ये वाला मॉडल। और अगर डस्ट वगैरह को आपने अच्छी तरीके से सिक्योर कर रखा है और ऑफिसेज वगैरह बढ़िया बना रखा है, किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं है, तो आप ये वाला जो है कैबिनेट यूज कर सकते हैं। इन तीनों में से कोई भी कैबिनेट यूज कर सकते हैं। और उसके बाद जो है पावर सप्लाई है, जो मेरा बिल्कुल फेवरेट है, कूलर मास्टर 600 वाट में, वो हमने इसके अंदर यूज किया हुआ है। यानी कि ये वाला हम लोगों ने पावर सप्लाई यूज किया हुआ है उसके अंदर, जिसका प्राइस जो है 4200 रुपए है। तो इस तरीके से दोस्तों जो है ये पूरा कंप्लीट सीपीयू आपका बन करके रेडी होता है। तो ये सब कुछ जो है कंप्लीट होने के बाद जो है आपका बन रहा है 1,13,350 रुपए का एक ये बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही बेस्ट सीपीयू और बहुत ही बिल्ड क्वालिटी, जबरदस्त क्वालिटी है, बहुत ही मजबूत पीसी बनेगा, जो कि एक बार बना लेने के बाद कुछ साल तक आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये बिल्कुल भी जबरदस्त वर्क करता रहेगा। अगर अपग्रेड्स करना है तो अपग्रेड्स भी करते रहेंगे, किसी भी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। तो दोस्तों अब इसमें जो है कीबोर्ड एंड माउस कौन सा चाहिए वो भी मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप एक बार जाएं और देखें, जो आपके बजट के हिसाब से सूट करे वो आप ले सकते हैं। और उसके बाद जो मॉनिटर का भी लिंक मैंने दिया हुआ है वो भी आपके बजट के हिसाब से जो सूट करता है वो आप ले सकते हैं। और बिल्कुल एक कंप्लीट एडिटिंग पीसी, एडिटिंग कंप्यूटर 4K वीडियो एडिटिंग्स के लिए या फिर 4K गेमिंग्स के लिए आप जो है इसको असेंबल्ड करा सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि वीडियो आप लोगों को अच्छी लगेगी। दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और साथ ही साथ अगर आप एक बेस्ट यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो आप हमारे नए चैनल स्मार्ट सोच को जाकर के सब्सक्राइब करें और उसके साथ बने रहें। वहां पर इस टाइप की एक से एक वीडियोस अपलोड हो रही हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में तक इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, हैव ए नाइस डे, बाय बाय।